नमस्कार मित्रों। सर्दियां शुरू हो चुकी हैं। सर्दियों में गीली खांसी होना स्वाभाविक है। गीली खांसी के लिए होम्योपैथी में बहुत सी दवाएं हैं। होम्योपैथी में गीली खांसी के लिए एकोनाइट, एंटीमोनियम टार्ट, इपिकॉग, कालीबाई, स्नेगा, हिपरसेल्फ, जस्टिशिया आदि दवाओं का प्रयोग किया जाता है। इन दवाओं का प्रयोग मरीज के लक्षणों के अनुसार किया जाता है। इन दवाओं का प्रयोग चिकित्सक की सलाह के अनुसार करना चाहिए। इन दवाओं के साथ अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए, भाप लेना चाहिए। तुलसी, अदरक, काली मिर्च, शहद के साथ लेने से आराम होता है। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस हेल्दी होम्योपैथिक टिप को अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।